नमस्कार दोस्तों, आज हमारे साथ हैं श्री मनीष बजोरिया जी। मनीष बजोरिया जी के 2 बच्चे हैं और ये हमारे पास में ही रहते हैं। और उन बच्चे जब बहुत छोटे थे, लगभग 20 साल पुरानी मैं बात बता रहा हूँ, तो छोटी बच्ची को लेकर के आते थे। उसको थोड़ी मोड़ी भी सर्दी जुकाम हो जाती थी तो बिल्कुल दौड़े दौड़े चले आते थे। इतना ही नहीं, इनके काफ़ी सारे रिश्तेदार, इनके साड़ू भाई, ससुर जी जलगांव से, सूरत से, औरंगाबाद से, पता नहीं कहाँ कहाँ से ये सबको पकड़ पकड़ कर ले आते थे। होम्योपैथी के बहुत बड़े फ़ैन हैं। आज चूँकि लोग बहुत परेशान हैं सर्दी खांसी और गले की परेशानी को लेकर के, कोरोना जैसी बीमारी को लेकर के, तो मैं चाहता हूँ कि मनीष जी शेयर करें कि सर्दी जुकाम बुखार पर ये होम्योपैथी से कैसे जीत पाते थे और इम्यूनिटी कैसे बच्चों की बेहतर हुई। वो बच्चे आज बड़े हो गए हैं। तो मैं चाहता हूं कि मनीष जी बताएं कि होम्योपैथी इलाज को इन्होंने कैसा जाना, कैसा समझा और कैसा उसका इनको बेनिफिट मिला। श्री मनीष जी प्लीज़। नमस्कार जी। मैं 25 साल से, करीब 20 साल से मैं सर के पास में आ रहा हूं और मेरी बिटिया ने कभी आज तक एलोपैथी दवा नहीं ली। उसको बचपन से ही डॉक्टर द्विवेदी का ट्रीटमेंट मैंने दिया और वो आज तक इतनी स्वस्थ है, मस्त है। उसको छोटी से छोटी बीमारी भी नहीं हुई। उसका इम्यून सिस्टम और उसकी कंसिस्टेंसी, कभी मौका मिलेगा तो मैं वो उसको भी लेकर आऊँगा। हमारा पूरा परिवार डॉक्टर द्विवेदी का इतना बड़ा फ़ैन है कि हम शायद दूसरी जगह जाते ही नहीं। हम फ़ोन पे भी पूछ लेते हैं, इनके पास में क्लिनिक है इसलिए हम तुरंत घर पे भी, यहाँ पे भी चले आते हैं। तो इसके बारे में मेरे पास शब्द नहीं है बोलने के लिए कि मैं इससे कितना बड़ा बेनिफिशियरी हूँ। बट आधी चीज़ मैं समझता हूँ इनकी दवा से और आधी चीज़ इनके व्यवहार से ये ख़त्म हो जाती है हम लोगों की, सबकी। और मैं नहीं, मेरा पूरा परिवार, मेरे कितने बहुत सारे इष्ट मित्र जितने भी हैं, मैंने जिसको भी यहाँ पे भेजा है इनके पास में किसी भी बीमारी के लिए, सब ने आके ये तारीफ़ करी कि यार वो दवा लगी इनकी। ये मालूम नहीं कौन सी 50 मिलीसिमल पोटेंसी की दवा देते हैं या क्या देते हैं मालूम नहीं, बट जो भी देते हैं वो रामबाण होती है, जिसको रामबाण बोलते हैं ना। तो हमारे लिए ये चिकित्सक नहीं, हमारे मित्र नहीं, हमारे सब कुछ। जैसे कहते हैं ना कि आज की तारीख में जो कोरोना फैला हुआ है और उसमें लोग चिकित्सक को भगवान बोलते हैं, ये हमारे लिए बचपन से भगवान है, पिछले 20 साल से। मैं इनका हमेशा आभारी रहूँगा, हमेशा। और मैं चाहूँगा कि मैं जब तक जीऊँ, जब तक ये मेरे दोस्त रहें। थैंक यू मनीष जी। तो देखा आप लोगों ने, इतना बड़ा विश्वास है होम्योपैथी के ऊपर कि मनीष जी सारे मित्रों को भी भेजते रहते हैं। ऊपर वाले की कृपा है, सभी को आराम आ जाता है। मैं पूरा कोशिश करता रहता हूँ कि मेरे से जो हो सके लोगों का दुख दर्द कम कर सकूँ। हमारे हाथ में होम्योपैथिक नामक टूल्स है, महात्मा हेनीमैन ने दिया है। तो मैं होम्योपैथी से लोगों की सेवा करने में हमेशा ही तत्पर रहता हूँ। थैंक यू।